भाई दुनिया की तीन इतनी खतरनाक आरसी कार जिन्हें देखकर आप भी यही बोलोगे। भाई नंबर 1 पर आती है ये वाली कार, क्योंकि भाई ये स्टंट दिखाती है और भाई देखने में बहुत ही ज्यादा कूल और अट्रैक्टिव लगती है। और भाई इसमें गन शॉट भी आता है जिससे कि आप किसी भी चीज को उड़ाकर अपना रोला जमा सकते हो। भाई नंबर 2 पर आती है ये वाली आरसी कार, और भाई ये आरसी कार तो बहुत ही डेंजर है क्योंकि भाई इसकी टॉप स्पीड 510 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड होती है और भाई ये बड़ी रेसों में ज्यादा यूज की जाती है। भाई नंबर 3 पर आती है ये वाली कार, जो की भाई कतई बहुकाल है क्योंकि भाई ये रेते में भी एकदम मक्खन की तरह चलती है, जो की भाई देखने में बहुत ही शानदार लगती है। और ये भाई बहुत ही तेज भागती है और ये रेते में ही बहुत तगड़े स्टंट करती है। और भाई इन तीनों आरसी कारों में से तुम्हारे को कौन से पसंद आई कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और भाई वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो करो यार।